मित्रों, आजकल सर्दी का मौसम चल रहा है, खांसी की बहुत समस्या चल रही है। अगर खांसी की समस्या से आपको निजात पाना है और खांसी को अलविदा कहना है तो मात्र एक छोटा सा उपाय करें। छोटा सा उपाय यह है कि चाहे जितनी पुरानी खांसी हो, कफ जमा हो, सर्दी हो, जुकाम हो, तो 2 मिनट में मात्र एक छोटा सा उपाय करके मतलब जो है आप खांसी को अलविदा कह सकते हैं। ना तो आप कोई पैसा लगाना, ना 1 रुपये खर्च करना है। तो सबसे पहले आप दर्पण यानी आईना, शीशा ले लो और शीशा लेने के बाद बार बार आप उसमें चेहरा देखो। अगर चंद्रमा की होरा में अपना चेहरा देखते हैं तो बहुत जल्दी खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों।